श्रीकाल जी सारों गुरुग्राम डिग्री कॉलेज चक पंचम के इस यूट्यूब चैनल पर असं थोड़ा सब का स्वागत करते हैं। मैं अमनदीप कौर थोड़ी पंजाबी की लैक्चर हाजिर हाँ जी थोड़ी अज की बी ए सैकेंड ईयर की पंजाबी की क्लास के ना। अज असी बी ए सैकेंड ईयर की पंजाबी की क्लास जी इतने लैन जा रहे हैं। अब साड़ी इस चल रही क्लास के जिदा कि तुम जानते ही हो कि असी जे कवि हैं हाशम शाह जी ने शुरू किया हो सूफी कवि किस्साकार हाशम शाह दी रचनावां आ वह असी अपने जड़ियाँ इस क्लास में शुरू की हुई जिन्हों के हाशम शाह जी दे जड़े असी दोहे आई पिछली क्लास के जड़े आते हाशम शाह जी दे दोहे उन्होंने जिहड़े वख वख विशे आ उन्हां नूं साडे सामने जिहड़ा अपने दोहियां दे विच जिहड़ा उह पेश कीता सी इन्हां दे दोहियां नूं एक बार फिर तो असीं जिहड़ा अपनी इस क्लास दे विच दोहरावांगे ते उस तों बाद असीं जिहड़ी आ अज दी जिहड़ी क्लास आ उह शुरू करांगे जी। सो पहलां जिहड़े हाशम शाह दे दोहे आ उहदे विच जिहड़ा पहला दोहा हाशम शाह जी दा सी उहदे विच उन्हां ने दस्सिया सी कि जिहड़ा रस है ਉਹ ਹੀ ਮੇਨ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜਾ ਦੁੱਖ ਦਾ ਕਾਰਨ ਹੈ ਰਸ ਨੂੰ ਹੀ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਦੁੱਖ ਦਾ ਕਾਰਨ ਦੱਸਦੇ ਹੋਏ ਜਿਹੜਾ ਹਾਸ਼ਮ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਸੀ ਕਿ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੂਝਬੂਝ ਥੋੜ੍ਹੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕੁਝ ਥੋੜ੍ਹੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪ੍ਰੀਤਮ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਇਸ਼ਕ ਹੈ ਉਹ ਪ੍ਰੀਤਮ ਦੇ ਇਸ਼ਕ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਜਿਹੜਾ ਜਿਗਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਸਾ ਲੈਂਦੇ ਹਨ ਆਪਣੇ ਦਿਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਵਸਾ ਲੈਂਦੇ ਹਨ। ਕਹਿੰਦੇ ਸੁੱਧ ਬੁੱਧ ਜੀ ਨੇ ਸਮਝ ਕੁਝ ਥੋੜ੍ਹੀ ਸੋ ਖਾਂਦਾ ਖੂਨ ਜਿਗਰ ਦਾ ਕਹਿੰਦੇ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਪ੍ਰੀਤਮ ਦੇ ਇਸ਼ਕ ਦਾ ਸ਼ਿਕਾਰ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਹਨ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜਿਗਰ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਖੂਨ ਹੈ ਉਹ ਚੂਸਦਾ ਹੈ। ਫਿਰ ਕਹਿੰਦੇ ਅਜਿਹੇ ਲੋਕ ਕਹਿੰਦੇ ਜੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਪ੍ਰੀਤਮ ਦੇ ਮਿਲਾਪ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਵਹਾਰ ਹੈ ਪ੍ਰੀਤਮ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਮਿਲਾਪ ਦੀ ਵਹਾਰ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਹੰਡਾਇਆ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੀ ਫਿਰ ਵਿਛੋੜੇ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਦੁੱਖ ਹੈ ਉਹ ਵੀ ਸਹਿਣਾ ਪੈਂਦਾ ਹੈ। ਕਹਿੰਦੇ ਜੇਕਰ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਹੈ ਉਹ ਮਿੱਠੇ ਬੋਲ ਬੋਲਣੇ ਨਾ ਜਾਣਦੀ ਹੁੰਦੀ ਤਾਂ ਉਸਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਦੱਦਾ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਕੈਦ ਹੈ ਉਸ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਮਤਲਬ ਸਾਡੇ ਮੂੰਹ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਕੈਦ ਹੈ ਉਸ ਦਾ ਦਾਗ ਜਿਹੜਾ ਸਹਿਣਾ ਨਾ ਪੈਂਦਾ। ਸੋ ਜਿਸ ਨੇ ਮਿਲਾਪ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਬਹਾਰ ਹੈ ਉਸਨੂੰ ਮਾਣਿਆ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਵਿਛੋੜੇ ਦਾ ਦੁੱਖ ਵੀ ਉਸਨੂੰ ਹੀ ਫਿਰ ਸਹਿਣਾ ਪੈਂਦਾ ਹੈ। ਸੋ ਲਾਸਟ ਲਾਈਨ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਸੀ ਕਿ ਹਾਸ਼ਮ ਸ਼ਾਹ ਰਸਮੂਲ ਦੁੱਖਾਂ ਦਾ ਜਿਸ ਰਸ ਬਦਲੇ ਦੁੱਖ ਸਹਿੰਦਾ। ਕਹਿੰਦੇ ਜਿਹੜਾ ਰਸ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਸਵਾਦ ਹੈ ਉਹੀ ਜਿਹੜਾ ਦੁੱਖ ਦਾ ਕਾਰਨ ਹੈ ਅਤੇ ਇਸ ਰਸ ਜਾਂ ਸਵਾਦ ਦੇ ਬਦਲੇ ਹੀ ਮਨੁੱਖ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਦੁੱਖ ਸਹਿਣ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਸੋ ਅਗਲਾ ਜਿਹੜਾ ਦੋਹਾ ਸੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਸੀ ਕਿ ਜਿੰਨੀ ਬੰਦੇ ਵਿੱਚ ਸੂਝਬੂਝ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਓਨਾ ਹੀ ਪਿਆਰ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਸਦੇ ਉੱਤੇ ਕਾਟਵਾਂ ਅਸਰ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਕਹਿੰਦੇ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਮੂਰਖ ਹੁੰਦੇ ਹਨ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਨਿੱਤ ਸੁੱਖ ਦੀ ਨੀਂਦ ਸੌਂਦੇ ਹਨ ਅਤੇ ਹਰ ਰੋਜ਼ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਪੈਸਾ ਕਮਾਉਂਦੇ ਹਨ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਕੋਈ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸੰਬੰਧ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਤਾਂ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਅਮੀਰ ਗਰੀਬ ਪਹਿਚਾਣਦੇ ਹਨ ਅਤੇ ਨਾ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਿਆਰ ਦੇ ਬਾਰੇ ਕੋਈ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਪਿਆਰ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਸੋ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਲਾਸਟ ਲਾਈਨ 'ਚ ਇਹ ਕਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿੰਨੀ ਕਿਸੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ੁੱਧ ਬੁੱਧ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਪਿਆਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਉਹਨਾਂ ਹੀ ਹਾਸ਼ਮ ਕਾਟ ਪ੍ਰੇਮ ਕਰਿੰਦਾ ਜਿਸ ਹੋਸ਼ ਹੋਵੇ ਵਿੱਚ ਜੈਸਾ ਜਿਸ ਨੂੰ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਸਮਝ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਪਿਆਰ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਪ੍ਰੇਮ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਸਦੇ ਉੱਤੇ ਉਹਨਾਂ ਹੀ ਕਾਟਵਾਂ ਜਿਹੜਾ ਅਸਰ ਹੈ ਉਹ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਸੋ ਜਿਹੜਾ ਅਗਲਾ ਦੋਹਾ ਸੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਸ਼ਕ ਅਤੇ ਬਿਰਹਾ ਦੋਹਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਦੋਹਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜਾ ਦੁੱਖ ਹੈ ਉਸਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ ਸੀ। ਕਹਿੰਦੇ ਜਿਸ ਮਨੁੱਖ ਦੇ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਕਹਿੰਦੇ ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਚਿਣਕ ਵਿਰੋਧੀ ਪਈਆਂ ਤਿਸ ਨਾਲ ਲਹੂ ਮੁੱਕ ਤੋਤਾ ਜਿਸ ਦੇ ਅੰਦਰ ਵਿਛੋੜੇ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਬਿਰਹੋਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਚੰਗਿਆੜੀ ਹੈ ਜਿਸ ਦੇ ਅੰਦਰ ਪੈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਜਿਸ ਦੇ ਅੰਦਰ ਬਿਰਹੋਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਚੰਗਿਆੜੀ ਹੈ ਉਹ ਲੱਗ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਉਸਨੇ ਤਾਂ ਸਮਝੋ ਲਹੂ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਮੂੰਹ ਹੈ ਉਹ ਧੋ ਲਿਆ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਫਿਰ ਅਜਿਹਾ ਮਨੁੱਖ ਕਹਿੰਦੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਿਹੜਾ ਪਰਵਾਨਾ ਹੈ ਉਸਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਜਦੋਂ ਉਹ ਸ਼ਮਾਂ ਦੇ ਨੇੜੇ ਜਾਵੇਗਾ ਤਾਂ ਉਹ ਕੁਰਬਾਨ ਹੋ ਜਾਵੇਗਾ ਪਰ ਫਿਰ ਵੀ ਸ਼ਮਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਚਮਕ ਦਮਕ ਹੈ ਉਸਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ ਪਰਵਾਨਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਸ ਉੱਤੇ ਕੁਰਬਾਨ ਹੋਣ ਦੇ ਲਈ ਆ ਹੀ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਸੋ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਿਹੜਾ ਇਸ਼ਕ ਹੈ ਅਤੇ ਉਸਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਬਿਰਹੋਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਦੁੱਖ ਹੈ ਉਹ ਜ਼ਰੂਰ ਹੀ ਸਹਿਣਾ ਪੈਂਦਾ ਹੈ। ਸੋ ਅਗਲਾ ਜਿਹੜਾ ਦੋਹਾ ਸੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਸੀ ਕਿ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਤਾਂ ਹੁਸਨ ਜਿਹੜਾ ਖਰਾਬ ਕਰਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਹੈ
हुसन के कारण दुख जिहड़े आ सहने पैंदे हन ते किसी नूं जिहड़ा बुद्धि के कारण जिहड़ा समझ के कारण जिहड़ा दुख सहने पैंदे हन। फिर कहिंदे हाशम शाह कहिंदा है कि ये दिल जिहड़ा अपने दिलबर नूं अपने प्रीतम नूं कहिंदा है कि ये प्रीतम तैनूं ते जिहड़ा है तेरा तेरे हुसन ने खराब किया है ते मैनू जिहड़ा है मेरी समझ तंग कर रही है। ज्यों ज्यों मैं तेरे हुसन दियाँ जिहड़ियां जिहड़े रहस्य हन इन्हां नूं समझण की कोशिश करता हाँ त्यों त्यों जिहड़ा मैनू होर भी ज़्यादा जिहड़ा दुखां दा सामना जिहड़ा है वह करना पैंदा त्यों त्यों ये इस दियाँ जिहड़ियां तंदां हन उलझदियां जांदियां हन ते मैनू जिहड़ा होर भी दुखां दा सामना करना पैंदा है। सो अगला जिहड़ा दोहा सी उस दे विच उन्होंने दस्सिया सी कि संसारिक पदार्थ जिहड़े हन वह नाशवान हैं। नाशवानता का गल की जी गल है वह उन्होंने की थी कि जो संसारिक पदार्थ हैं सारे के सारे नाशवान हैं। कहिंदे मैं अपने दिल के जो संसारिक पदार्थों का जो मोह है उसका बाग लगा लिता। कहिंदे जदों ये बाग पूरा फुल गया फल गया फुल गया तो मैं इस बाग के हर एक फुल की खुशबू जिहड़ी सी वह लैनी शुरू की ते मैनू हर एक फुल दे विचों एक ही खुशबू आई कि इन्होंने सदा नहीं रहना। सो जिहड़ा उन्होंने दस्सिया कि जिहड़ा साडा जीवन है ये नाशवान है इसने एक ना एक दिन खत्म हो जाना है सदा लई इत्थे किसे ने नहीं रहना। सो जिहड़ा मनुख है उसनों संसारिक पदार्थां दे मोह दे पिछे नहीं जिहड़ा लगना चाहीदा। अगला जिहड़ा दोहा सी जी उहदे विच उन्होंने गल कीती सी आशक नूं इश्क दा जिहड़ा दर्द है वह बहुत ही प्यारा हुंदा है। फिर हाशम शाह कहिंदे जिस घर दे विच जिहड़ा कोई दुखी हुंदा है उस घर दा हर कोई भी मैंबर सुख नहीं प्राप्त करता। हर कोई उस जिहड़ा दुखी बंदे दी जिहड़ी है वह उस दे वल उस नूं उस देखभाल दे विच लग जांदा है। कहिंदे जदों कोई दुखी हुंदा है तां उस दे दुखां नूं दूर करन दे लई कोई वैद मंगाया है कई दवाइयां पुछियां जांदियां हन हर कोई उस दी जिहड़ी परवाह वल लगा रहिंदा है। इस तरह जिस शरीर दे विच जिहड़ा जख्मी दिल हुंदा है कहिंदे फिर वह कदे भी सुख जिहड़ा है वह प्राप्त नहीं करता। असल विच जिहड़े आशिक हन वह दुखां तों घबराउंदे नहीं हन वह तन कहिंदे वह तन विच सुख नहीं वह तन भी कोई सुख प्राप्त नहीं करता जिस दे अंदर जिहड़ा दुख जिहड़ा बिरह दा जिहड़ा दुख है वह लग्या होवे। कहिंदे आशिक लोग कदे भी दुखां तों घबराउंदे नहीं हन उहनां नूं अपना दर्द बहुत ज़्यादा प्यारा हुंदा है वह अपने सैकड़े ही सुख जिहड़े हन उस नूं इस बिरहों दे दर्द तों कुर्बान कर दिंदे हन। सो अगला जिहड़ा उहनां दा दोहा सी उहनां उस दे विच उहनां ने दस्सिया सी कि महबूब की जिहड़ी आखर है उसनों समझण की सहज अवस्था जिहड़ी है उसका जिहड़ा बयान उहनां ने कीता सी कि कहिंदे सूफी आशक कहिंदे हन कि जेकर तू अपने महबूब की जिहड़ी आकड़ है उसके प्रगटावे नूं आकड़ दे राही ओह की कहना चाह रहा है उस प्रगटावे नूं समझण की योगता नहीं रखता तां फिर तैनूं बह के अजिहा जिहड़ा रोणा है उसनों ओह रोणा पवेगा। कहिंदे तू अजिहा रोणा रोवेगा जिस तों तेरे हजारां लखां हासे जिहड़े ओह कुरबान हो जाणगे अजिही अवस्था जिहड़ी है वह मिलाप की थां ते विछोड़े नूं प्यार विच जिहड़ा प्यार करन लगदा है। तेरी अवस्था इस तरह की हो जाएगी कि तू जिहड़ा है मिलाप की जगह विछोड़े नूं ज़्यादा प्यार करेगा। कहिंदे फिर जिहड़े है इन्हां दोहे रसां कहिंदे जिहड़े साडे हाशम शाह कहिंदे मैं जिहड़ा इन्हां दोहे रसां दा जिहड़ा मैं इन्हां दोनों ही रसां नूं माण लिया है प्यार मिलाप ते विछोड़ा इन्हां दोनों ही रसां नूं मैं माण लिया है। कहिंदे कि मैनू जिहड़ियां हुण इन्हां दोहे रसां नूं माणन दे कारण मैनू जिहड़ियां मज़हब दीआं जंजीरां सन वह जिहड़ियां मेरे अंदरों टुट गईआं हन। कहिंदे मैं मनुखता दे विच उस सच्चे रब दा उस महबूब दा जिहड़ा वासा है उसनों अनुभव कर लिया है ते इस तरह मैं जिहड़ा इस संसार विच निर्वैर हो के रहना शुरू कर दिता है। मतलब मैं जिहड़ा उस परमात्मा दा जिहड़ा रहस्य है उसनों जान लिया है इस करके मैनू कोई भी जिहड़ा मेरा वैर दुश्मन दिखाई नहीं दिंदा ते मैं इस संसार दे विच निर्वैर हो के जिहड़ा रहना शुरू कर दिता है। सो अगला जिहड़ा सीगा इस्त्री रूप विच अगले दोहे दे विच उन्होंने अपने प्रभुपति प्रीतम दे विरहा दे विछोड़े दी नूं बयान जिहड़ा कीता है। फिर कहिंदे इस्त्री रूप विच कहिंदे हन कि हे मां प्रीतम दे विछोड़े दी जिहड़ी पीड़ है उसने मैनू जिहड़ा है दुखां दी चीखा दे उत्ते जिहड़ा बिठा दिता है।
ਵਿਛੋੜੇ ਦੇ ਸਾੜ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਕੰਬਲੀ ਕਰ ਛੁੱਟਿਆ ਹੈ। ਮੇਰੀ ਜਾਨ ਨਿਕਲਣ ਤੇ ਆ ਗਈ ਹੈ। ਸ਼ਾਇਦ ਮੇਰਾ ਮਤਲਬ ਵੀ ਯਾਰ ਹੈ, ਉਹ ਮੇਰੇ ਦੁੱਖਾਂ ਤੋਂ ਡਰ ਕੇ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਦੂਰ ਚਲਾ ਗਿਆ ਹੈ ਅਤੇ ਉਸਨੇ ਮੇਰੀ ਮੁੜ ਕੇ ਕੋਈ ਵੀ ਬਾਤ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛੀ। ਅਸਲ ਵਿੱਚ ਪੀੜ ਦੀ ਦੁੱਖ ਉਹ ਹੀ ਜਾਣ ਸਕਦਾ ਹੈ ਜਿਸ ਨੂੰ ਇਸ ਦੁੱਖ ਦਾ ਦਰਦ ਜਿਹੜਾ ਲੱਗਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਸੋ ਕਹਿੰਦੇ ਪਰਾਈ ਜਿਹੜੀ ਪੀੜ ਹੈ ਉਸਦਾ ਅਹਿਸਾਸ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਪ੍ਰੀਤਮ ਨੇ ਮੇਰੇ ਦੁੱਖ ਨੂੰ ਅਨੁਭਵ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਮੈਨੂੰ ਆਪਣੇ ਵਿਛੋੜੇ ਦੇ ਦੁੱਖ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਤੰਗ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਸੋ ਅਗਲਾ ਜਿਹੜਾ ਦੋਹਾ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ, ਉਸਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਮਤਲਬ ਹੀ ਅਤੇ ਸੱਚੇ ਯਾਰ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਯਾਰ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਫਰਕ ਜਿਹੜਾ ਦੱਸਿਆ ਸੀ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਮਤਲਬੀ ਹੁੰਦੇ ਹਨ ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਬੈਠ ਕੇ ਹੀ ਤੁਹਾਡੀ ਪ੍ਰਸ਼ੰਸਾ ਕਰਦੇ ਹਨ, ਪਰ ਜਿਹੜੇ ਯਾਰ ਨਗੀਨੇ ਵਰਗੇ ਅਨਮੋਲ ਹੁੰਦੇ ਹਨ ਉਹ ਭਾਵੇਂ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਲੱਖਾਂ ਕੋਹਾਂ ਦੂਰ ਵੀ ਵੱਸਦੇ ਹੋਣ ਪਰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਉਹ ਨੇੜੇ ਵੱਸਦੇ ਪ੍ਰਤੀਤ ਹੁੰਦੇ ਹਨ। ਅਜਿਹੇ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੀ ਦੂਰ ਤੋਂ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਸਾਡੀ ਪਰਵਾਹ ਕਰਦੇ ਹਨ। ਫਿਰ ਅਗਲਾ ਜਿਹੜਾ ਦੋਹਾ ਸੀ ਉਸਦੇ ਵਿੱਚ, ਲਾਸਟ ਜਿਹੜਾ ਦੋਹਾ ਸੀ ਇਹਨਾਂ ਦਾ, ਉਸ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਨਿਮਰਤਾ ਅਤੇ ਨਿਰਮਾਣਤਾ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰਗਟਾਵਾ ਕੀਤਾ ਸੀ ਕਿ ਹਾਸ਼ਮ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਅਜਿਹਾ ਵਿਅਕਤੀ ਦਾ ਨਾਮ ਰੱਖਿਆ ਗਿਆ ਹੈ ਜਿਸ ਦੇ ਪਾਸ ਇੱਕ ਦਮੜੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਉਸਦਾ ਕਹਿੰਦੇ ਉਸਦੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਅਰਥਾਤ ਉਹ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਗਰੀਬ ਹੈ। ਉਸ ਵਿਚਾਰੇ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਹਾਲ ਹੈ ਉਹ ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ ਇਹ ਨਹੀਂ ਦੱਸਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ। ਉਸਦੀ ਕੋਈ ਵਡਿਆਈ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਸੁਣਾਈ ਜਾ ਸਕੇ। ਉਸਦਾ ਤਨ ਸੁੱਕ ਕੇ ਪਿੰਜਰ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਦਿਲ ਬੁਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਿਹੜਾ ਜ਼ਖਮੀ ਹੈ, ਅੱਖਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹਨ ਉਹ ਅੱਥਰੂਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਭਰੀਆਂ ਰਹਿੰਦੀਆਂ ਹਨ। ਹਾਸ਼ਮ ਵਿੱਚ ਇਹੋ ਹੀ ਗੁਣ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਉਹ ਹੋਰ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਕਿਸਮਤ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿਸਮਤ ਹਾਸ਼ਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਿਰਫ ਇਹ ਹੀ ਗੁਣ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਆਪਣੀ ਜਿਹੜੀ ਕਿਸਮਤ ਹੈ ਹੋਰ ਕਿਸ ਨਾਲ ਵੰਡਾ ਲਵੇ, ਅਰਥਾਤ ਉਸਦੀ ਜਿਹੜੀ ਕਿਸਮਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਸਦੀ ਜੋ ਹਾਲਤ ਹੋਣੀ ਲਿਖੀ ਹੋਈ ਸੀ ਉਹ ਅਜਿਹੀ ਹੀ ਹਾਲਤ ਨੂੰ ਭੋਗ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਇਹ ਸੀਗੇ ਜੀ ਹਾਸ਼ਮ ਸ਼ਾਹ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਦੌੜੇ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀ ਪਿਛਲੀ ਕਲਾਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੰਪਲੀਟ ਕੀਤੇ ਸੀ। ਇਸ ਨੂੰ ਮੈਂ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਤੋਂ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਦੁਹਰਾ ਦਿੱਤਾ ਤਾਂ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਭੁੱਲਣ ਨਾ। ਹੁਣ ਜਿਹੜੀ ਹਾਸ਼ਮ ਸ਼ਾਹ ਦੀ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਦੀ ਰਚਨਾ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਹਾਂ ਉਹ ਹੈਗੀ ਜੀ ਡਿਊਡ। ਡਿਊਡ ਜਿਹੜੀ ਰਚਨਾ ਹੈ ਇਸ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰੀਤਮ ਜਿਹੜਾ ਇਸ਼ਕ ਕਮਾਉਣ, ਆਪਣੇ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰਭੂਪਤੀ ਪ੍ਰੀਤਮ ਹੈ ਉਸਦੇ ਇਸ਼ਕ ਨੂੰ ਕਮਾਉਣ, ਪ੍ਰੀਤਮ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਚਾਹ ਹੈ ਉਹ ਰੱਖਣ ਅਤੇ ਬਿਰਹਾ ਦੀ ਤੜਫ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਸਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣਾ ਵਿਸ਼ਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਬਣਾਇਆ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਕਵੀ ਹੈ ਉਹ ਇਹ ਹੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਜਿਹੜੇ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰਾ ਪ੍ਰੀਤਮ ਹੈ ਪ੍ਰਭੂਪਤੀ ਪਰਮਾਤਮਾ ਹੈ ਉਹ ਮੇਰੇ ਜਿਗਰ ਵਿੱਚ ਮੇਰੇ ਪ੍ਰੀਤਮ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਨੂੰ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰਨ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ੌਂਕ ਹੈ ਉਹ ਲੱਗਾ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਕਹਿੰਦੇ ਇਸ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ੌਂਕ ਹੈ ਮੇਰੇ ਲੂਹ ਲੂਹ ਵਿੱਚ ਰਚ ਚੁੱਕਾ ਹੈ। ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਪ੍ਰਭੂਪਤੀ ਪ੍ਰੀਤਮ ਨੂੰ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹਾਂ ਪਰ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰਾ ਪ੍ਰੀਤਮ ਹੈ ਉਹ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਬੇਪਰਵਾਹੀਆਂ ਕਮਾ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਮੇਰੀ ਰਤਾ ਵੀ ਪਰਵਾਹ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ। ਜੇਕਰ ਮੈਂ ਉਸਨੂੰ ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਆਪਣਾ ਹਾਲ ਦੱਸਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੀ ਹਾਂ ਤਾਂ ਵੀ ਉਹ ਮੇਰੀ ਪਰਵਾਹ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਅਤੇ ਮੇਰੇ ਉੱਤੇ ਹੱਸਦਾ ਹੈ। ਸੋ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਇਸ਼ਕ ਕਮਾਉਣਾ, ਸਿਰਫ ਪ੍ਰੀਤਮ ਦੇ ਜਿਹੜਾ ਦਰਸ਼ਨ ਦੀ ਚਾਹ ਰੱਖਣੀ ਅਤੇ ਵਿਛੋੜੇ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਦੁੱਖ ਹੈ ਸਵਾਦ ਹੈ ਉਹ ਲੈਣਾ ਹਰ ਕਿਸੇ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਵੱਸ ਦਾ ਰੋਗ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਸੋ ਅੱਜ ਦੀ ਰਚਨਾ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ ਆਪਣੀ ਇਸ ਰਚਨਾ ਵੱਲ, ਨਾਲ ਦੀ ਨਾਲ ਇਹ ਦੇਖਾਂਗੇ ਅਤੇ ਨਾਲ ਦੀ ਨਾਲ ਇਸਨੂੰ ਸਮਝਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਾਂਗੇ। ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਰਚਨਾ ਡਿਊਡ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਆ ਹਾਸ਼ਮ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਦੀ ਲਿਖੀ ਹੋਈ, ਹਾਸ਼ਮ ਸ਼ਾਹ ਦੀ ਰਚਨਾ ਡਿਊਡ। ਕਹਿੰਦੇ ਕਾਮਲ ਸ਼ੌਂਕ ਮਾਹੀ ਦਾ ਨਿਤ ਰਹੇ ਜਿਗਰ ਵਿੱਚ ਵਸਦਾ ਲੂ ਰਚਦਾ ਰਾਂਝਣ ਬੇਪਰਵਾਹੀ ਕਰਦਾ ਰਾਂਝਣ ਬੇਪਰਵਾਹੀ ਕਰਦਾ
अते कोई गुना ना अते कोई गुना ना दसदा कोई गुना ना दसदा उठ उठ नसदा उठ उठ नसदा उठ उठ नसदा ज्यों ज्यों माल सुनावा ज्यों ज्यों हाल सुनावा रोवा हाल सुनावा रोवा अते वेख अते वेख तत्ती वल अते वेख तत्ती वल हसदा जरा न खसदा जरा ना खसदा हाशम काम नहीं हर कसदा हाशम हाशम काम नहीं हर कसदा कसदा अते आशक अते आशक होन होन दरसदा बिरहों रसदा बिरहों रसदा हाँ जी इन्नी साडी रचना किंदे कामर शौक माहींदा नित जिग रहे जिगर विच वसदा लू लू रसदा राजन बेपरवाही करता अते कोई गुनाह ना दसदा अते कोई गुनाह ना दसदा उठ उठ नसदा किंदे ज्यों ज्यों हाल सुनावा ज्यों ज्यों हाल सुनावा रोवा अते वेख तत्ती वल हसदा जरा ना खसदा हाशम काम नहीं हर कसदा अते आशिक होन दरसदा बिरहों रसदा दरस मतलब दीदार हाँ जी फिर जिहड़ा जिहड़ा कवि है साढ़े हाशम शाह और इस जिहड़ी रचना है इस रचना दे विच उन्होंने जिहड़ा अपने प्रभुपति प्रीतम दे जिहड़े मिलाप दी जिहड़ी गल कीती है प्रभुपति प्रीतम दे नाल जो इसी रूप में उन्होंने जी गल की है कि जी इसी रूप में प्रभुपति प्रीतम का मिलाप हासिल करना चाहती है पर वह जिहड़ा प्रीतम है बेपरवाहियां कर रहा है तो जिहड़ा उस दे हाल सुनाउण ते भी उसकी कोई परवाह नहीं कर रहा सो पहली लाइन जी कहिंदे हाश काल कामल शौक माहींदा नित रहिए जिगर विच वसदा लू लू रसदा हाशम शाह कह रहे हैं कि इसी रूप में कहते हैं कि मेरे जिगर दे विच मेरे दिल दे विच प्रीतम जिहड़ा है मेरा प्रभुपति प्रीतम है उसनू प्राप्त करन दा जिहड़ा संपूर्ण शौक है जिहड़ा उसनू प्राप्त करन दी जिहड़ी संपूर्ण मेरे अंदर कामल शौक जिहड़ा है संपूर्ण शौक जिहड़ा है वह मेरे दिल दे विच वसदा है वस रहा है मेरा अपने जिहड़ा प्रभुपति प्रीतम है उसनू प्राप्त करन दा जिहड़ा शौक है वह मेरे दिल दे विच जिहड़ा है वस रहा है पर कहिंदे इह जिहड़ा शौक है मेरे लू लू दे विच रच चुकिया है मेरे दिल विच वसदा है ते इह मेरे लू लू दे विच रच चुकिया है कहिंदे रांझण बेपरवाही करदा पर मेरा जिहड़ा रांझा है मेरा जिहड़ा प्रभुपति प्रीतम है परमात्मा है मेरा जिहड़ा रांझण है वह मेरे मेरी वल बेपरवाही कर रहा है वह मेरे वलों बेपरवाही जिहड़ी है उसनों वरत रहा है ते कोई गुनाह ना दसदा ते मेरा कोई भी गुनाह जिहड़ा है
उस नूं दसदा नहीं है कि वह क्यों मेरे नाल बेपरवाही कर रहा है, मेरा की कसूर है। इस कोई भी मेरा जिहड़ा कसूर है, कोई गुनाह है, वह जिहड़ा नहीं दस रहा। उठ उठ नसदा ते जिहड़ा है कहिंदे ना तां मेरा कोई गुनाह दसदा है ते मेरे कोलों उठ उठ के दूर जिहड़ा है वह जाण दी कोशिश करदा है, दूर भजदा है। जदों ही मैं उसदे कोल जांदी हाँ मेरे कोलों वह दूर जिहड़ा है भजदा है, मेरे कोलों उठ के दूर चला जाता है। कहिंदे ज्यों ज्यों हाल सुनावां रोवां, ज्यों ही मैं अपने जिहड़ा प्रभु पति प्रीतम दे कोल जाण दी कोशिश करदी हाँ वह मेरे तो दूर चला जाता है। मैनू कोई गुण जिहड़ा है मेरा गुनाह नहीं दसदा, कसूर नहीं दसदा। ज्यों ज्यों मैं उसनू अपना हाल सुनाउण दी कोशिश करदी हाँ, ज्यों ज्यों मैं अपना जिहड़ा है अपने दिल दीआं गल्लां अपने दिल दा हाल उसनू दसण दी कोशिश करदी हाँ, अपनी दुख भरी हालत उसनू दसण दी कोशिश करदी हाँ। ज्यों ज्यों हाल सुनावां रोवां, कहिंदे ज्यों ज्यों मैं अपना जिहड़ा है दर्द भरी कहानी अपने दुखी दिल दी जिहड़ी गल है उसनू दसदी हाँ ते नाल दी नाल रोंदी हाँ। कहिंदे फिर मेरे जिहड़ी है दिल दी जिहड़ी कहानी है, दिल दी जिहड़ी गल है जिहड़ी जदों मैं उसनू दसदी हाँ ते रोंदी हाँ ता कहिंदे वह मैनू वेख वेख के हसना शुरू कर दिंदा है, मैनू वेख वेख के मैनू बदकिस्मत नू वेख वेख के हसदा है ते जरा ना हसदा ते अपना जिहड़ा सुभा है अपना वह बेपरवाही वाला जिहड़ा सुभा है उसनू जरा भी जिहड़ा है उस विच कोई ढिल नहीं आउण दिंदा। अपना जिहड़ा सुभा है वह उस तरह ही रखी रखता है, उस विच जरा भी ढिल जिहड़ी है वह नहीं आउण दिंदा। कहिंदे हाशम काम नहीं हार कसदा, कहिंदे का हाशम शाह कहिंदे हन कि यह हार किसी दे वस दा काम नहीं है, यह जिहड़ा शौक है उसनू अपने दिल विच वसाउणा यह हर किसी दे वस दा काम नहीं है, हर किसी दे वस दा काम नहीं है। अपने प्रभु पति प्रीतम दा महबूब बनना, आशिक उसके उत्ते आशिक हो जाना, उसका सिर्फ ते सिर्फ दर्शन देखण दी खातर व्याकुल रहना, उसका सिर्फ दर्शन जिहड़ा है वह करन दी खातर जिहड़ा है दर्शन दी जिहड़ी चाह है अपने मन विच रखनी, इश्क कमाउणा आशिक बनना, इश्क कमाउणा सिर्फ प्रभु जिहड़ा प्रीतम है उसके दर्शन करन दी जिहड़ी चाह रखनी ते उसके जिहड़ा विरह है उसका जिहड़ा विछोड़ा है उसके विरह का स्वाद लैना जिहड़ा है विछोड़े का जिहड़ा दुख हंडाउणा हर किसी दे वस दा जिहड़ा काम नहीं है। सो जिहड़ा इत्थे हाशम शाह जिहड़ा जी हन उन्होंने सानू यही जिहड़ा दसण दी कोशिश कीती है कि किस तरह जिहड़ा एक आशिक है वह इस्त्री रूप दे विच जिहड़ा अपना जिहड़ा है प्रभु पति प्रीतम है उसनू प्राप्त करन दी कोशिश जिहड़ा है कर रहा है, परमात्मा दे नाल इश्क जिहड़ा है परमात्मा दा जिहड़ा इश्क है उसका जिहड़ा शौक है वह उसके दिल विच जिहड़ा वस रहा है ते इह जिहड़ा शौक है उसके लूह लूह विच रच चुकिया है। पर जिहड़ा रांझण जा है पर जिहड़ा प्रीतम है रांझण है उस वल्लों बेपरवाही कर रहा है ते इस बेपरवाही का कोई कारण इसका कोई गुनाह जिहड़ा है वह नहीं दस रहा कि किहड़े गुनाह के कारण वह जिहड़ा है हाशम शाह तो नालों कवि दे नालों जां जिहड़ा मनुख दे नाल इसरी रूप विच जिहड़ा कवि है उसने अपनी हालत का बयान किया है कि वह क्यों जिहड़ा है उस नाल बेपरवाही कर रहा है, उसका की गुनाह है, कोई गुनाह नहीं दसदा ते उस कोलों उठ उठ के दूर भजन की नसण की जिहड़ी कोशिश है वह कर रहा है। ज्यों ज्यों वह इसरी रूप विच उसनू अपना जिहड़ा हाल सुनाउंदा है रोंदा है ता वह वेख वेख के उस वल हसदा है ते अपनी बेपरवाही विच कोई भी ढिल नहीं आउंदा। फिर हाशम शाह कहिंदे इह कि हर एक दे वस दा जिहड़ा रोग नहीं है, हर एक दे वस दा काम नहीं है इश्क कमाउणा ते सिर्फ अपने प्रभु पति प्रीतम दे दर्शन दी चाह रखनी ते उसदे विरहे विरह दा जिहड़ा रस है उसदा रस नूं मानणा हर एक दे वस दा रोग नहीं है। सो यह सी जी साडी रचना हाशम शाह जी दी ड्यूड़ ते हुण जिहड़े दोहे ते ड्यूड़ आ वह जिहड़ी रचना साडियां समाप्त हो चुकियां है।
हुण जिहड़ी तुहाडी अगली क्लास होगी उस दे विच असीं हाशम शाह जी का लिखिया होया किस्सा सस्सी पुन्नू जिहड़ा है उसनों शुरू करांगे वह लैके हाजिर होवांगे। सो अज जिहड़ी क्लास आ जी उसनों असीं इत्थे ही समाप्त करांगे ते जिहड़ी अगली क्लास है उस दे विच सस्सी पुन्नू दा जिहड़ा किस्सा है उसनों शुरू करन दी कोशिश करांगे। सो अज दी क्लास इत्थे ही समाप्त हुंदी है जी। धन्यवाद।